हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम बिल्ड करने जा रहे हैं एक गेमिंग पीसी, सस्ता वाला गेमिंग पीसी बनाएंगे आज हम, पर जिसमें आप सभी अपनी गेम जो है खेल सकते हैं मीडियम और हाई सेटिंग्स में। तो अगर आप सोच रहे हो एक चीप गेमिंग पीसी बिल्ड करने के बारे में, तो डेफिनेटली ये वीडियो आपके लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने प्रोसेसर में चूज़ किया है इंटेल का G4560 पेंटियम प्रोसेसर है, 7th जनरेशन वाला प्रोसेसर है। इसमें आपको मिलेंगी 2 कोर 4 थ्रेड मिलेंगी, जो कि अपने प्रीडिसेसर इंटेल G4400 के मुकाबले में अच्छा है, क्योंकि ये G44 में आपको मिलती थी 2 कोर और 2 थ्रेड, बट इसमें आपको मिलेंगी 2 कोर और 4 थ्रेड। वो केबलेक आर्किटेक्चर पे, वो स्काईलेक आर्किटेक्चर पे बेस्ड था, ये केबलेक आर्किटेक्चर पे बेस्ड है, जो कि अभी करंट जो सीरीज इनकी चल रही है, इनकी केबलेक चल रही है। तो 7th जनरेशन का प्रोसेसर है। तो इसमें आपको मिलेंगी बेस आपको मिलेगी 3.5 गीगाहर्ट्ज़ की, TDP आपको मिलेगी 64 वाट्स की। इसमें कैश मेमोरी आपको मिलेगी 3 MB लेवल 3 वाली। हाइपर थ्रेडिंग इनेबल्ड जो हमारा प्रोसेसर है, क्योंकि इसमें 4 थ्रेड आपको मिल रहे हैं। तो काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है, बहुत ही प्यारा प्रोसेसर है, प्राइस के मुकाबले में भी और परफॉर्मेंस के हिसाब से भी। तो आगे बढ़ते हैं। आगे हमने चूज़ किया है मदरबोर्ड में गीगाबाइट का GAH110M-S2 जो हमारा मदरबोर्ड है, 1151 सॉकेट वाला, जो हमारे सभी 7th जनरेशन प्रोसेसर को चला सकता है। बट इसमें आपको प्रॉब्लम क्या है कि ये बोर्ड लेने के बाद आपको इसकी बायोस अपडेट करनी पड़ेगी। तो अगर आप खुद से कर सकते हो तो भी ठीक है, नहीं तो यूट्यूब पे आपको काफ़ी हिंट्स मिल जाएंगे कि कैसे अपडेट करनी है आपको बायोस। तो इसमें आपको मिलेंगी और इसके फीचर्स हैं, आपको 2 PCI स्लॉट्स मिल जाएंगे, इसमें 4 आपको USB पोर्ट्स मिल जाएंगे, एक आपको ग्राफिक कार्ड के लिए कार्ड मिल जाएगा। तो प्लस इसमें आपको 3 ईयर्स की वारंटी भी मिल जाएगी। तो आगे हमने रैम में चूज़ किया है HyperX Fury Black, 4 GB का रैम है। इसमें 4 GB रैम हमने यूज़ किया है। 2133 MHz वाली DDR4 रैम है, जो कि इजीली अवेलेबल है हर जगह पे। तो आगे हमने हार्ड डिस्क में हमने चूज़ किया है WD Blue 1 TB का हार्ड ड्राइव, मैकेनिकल हार्ड ड्राइव है ये। तो 700 RPM पर चलती है। ये बहुत ही अच्छी हार्ड ड्राइव मानी जाती है गेमिंग के लिए। इसके अगर आपको इसमें हार्ड ड्राइव में आपको थोड़ी सी और ऑप्शन चाहिए तो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं Seagate, बट थोड़ी सी इसके मुकाबले महंगी आती है। तो बट परफॉर्मेंस दोनों की सेम है। अगर हम देखा जाए, इंटरनेशनली देखा जाए, तो गेमिंग के लिए WD ही प्रेफर करते हैं सभी। तो अमेज़ॉन पे भी आप चेक कर सकते हैं, ये बेस्ट सेलर है। तो मैं भी इसी प्रेफर करूँगा। बाकी आपकी जैसे आपको सूट करता है तो आप ले सकते हैं दोनों में से। तो केस में हम यूज़ कर रहे हैं सर्कल का CC555 ब्लैक, एक फ़ैन के साथ आता है। ये मिड टावर गेमिंग पीसी है, 80X फॉर्म फैक्टर वाला। और आगे हम पावर सप्लाई में यूज़ कर रहे हैं हम कॉर्सेर का VS450 वाट्स की SMPS है, 85% पावर एफिशिएंट है। तो GPU सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट हमारा जो पार्ट होता है गेमिंग पीसी के लिए, तो वो होता है GPU हमारा। GPU में मैंने चूज़ किया है सफायर का RX 460 4 GB वाला DDR4 ग्राफिक कार्ड है। ये सिंगल फैन के साथ आता है और ओवरक्लॉक्ड एडिशन है। तो बहुत ही कमाल का ये ग्राफिक कार्ड है। बट अगर आपको इसमें और ऑप्शन ऐड करना है तो आप यूज़ कर सकते हो NVIDIA का GTX 1050 Ti, वो भी 4 GB है, DDR5 है। तो ये आपको अपने हिसाब से देखना है कि आपको परफॉर्मेंस दोनों की सेम है, बट आपको देखना है फिर भी आप AMD के साथ जाना चाहते हो या NVIDIA के साथ जाना चाहते हो। दोनों ही परफॉर्मेंस के हिसाब से दोनों ही बहुत ही अच्छे ग्राफिक कार्ड हैं। तो आई थिंक आपको ये आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको सच्ची में ये लगता है कि ये हमारा सबसे चीप गेमिंग पीसी है, तो आप हमारे वीडियो को शेयर करें और लाइक करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।